आज शुरू करते हैं यूपीएस को किस तरीके से रिपेयर किया जाता है। यूपीएस के अंदर कौन कौन सी आइटम होती है, बैटरी, ट्रांसफार्मर, मदरबोर्ड, माइक्रो कंट्रोलर और जो भी स्विचेस होते हैं उन सब की जानकारी मैं देने वाला हूँ। और वो फॉल्ट जो एक कॉमन पाए जाते हैं यूपीएस के अंदर उन सब के बारे में बताने जा रहा हूँ। एक मल्टीमीटर है मेरे पास जिसको चेक करने के लिए, एक यूपीएस को चेक करने के लिए एक मल्टीमीटर कंपलसरी है, इसकी विदाउट हेल्प से आप नहीं कर पाएंगे। दूसरी चीज़ मैं बताने जा रहा हूँ, ये जनरल चीज़ें जो आप घर पे बैठे हुए भी बिना मल्टीमीटर के भी चेक कर सकते हैं कि आपका यूपीएस ख़राब है और कौन सी चीज़ आपको रिपेयर करवानी है, ताकि दुकानदार आपको झूठ से कुछ ऐसी चीज़ें ना चेंज करवा दे जिसकी ज़रूरत नहीं है। तो आजकल के जो यूपीएस आ रहे हैं उसके अंदर 3 मल्टीपल लाइट आती है, और वो मल्टीपल लाइट वाला यूपीएस भी हमारे पास यहाँ पे अवेलेबल है। और उन लाइट से पता चल जाता है कि जब रेड लाइट आती है तो आपका यूपीएस की जो बैटरी है वो ख़त्म हो चुकी है। तो वो एडवांस माइक्रो कंट्रोलर है आपके पास पुराना यूपीएस जिसमें सिंगल लाइट है ग्रीन वाली, और उसके अंदर एक ऐसा बटन लगा हुआ है जिसको आप प्रेस करते हैं वो अंदर चला जाता है, और प्रेस करते हैं वो बाहर आ जाता है। तो उसको हम रिपेयर कैसे करते हैं, जैसे कि ये वाला यूपीएस है, इसका जो बटन होता है, ये जो बटन है इसको अगर आप प्रेस करेंगे ये अंदर चला जाता है, और इसको अदरवाइज ये बाहर आ जाता है। अंदर प्रेस करते हैं ऑन हो जाता है, बाहर जाता है तो ऑफ हो जाता है। अब देखो मैं आगे बताने जा रहा हूँ अब इस यूपीएस के अंदर क्या दिक्कत होती है। देखो सबसे पहले अगर आपको बैटरी चेक करनी है, इसकी जो बैटरी होती है देखो कितनी आसानी से आप निकाल सकते हैं। और इस बैटरी की एक पावर रेटिंग होती है 12 वोल्ट 7 एम्पेयर हॉर्स की, कि 1 घंटे में ये 7 एम्पेयर का करंट निकाल सकती है, खींच सकती है, सेव कर सकती है। मतलब कि 1 घंटे में 7 एम्पेयर तक की कैपेसिटी इसके अंदर सेव हो सकती है। 12 वोल्ट की इसके अंदर बैटरी जो है 12 वोल्ट की है। अभी मल्टीमीटर के अंदर हम वोल्टेज के ऊपर लेके जाएंगे और इसको मैं डीसी के ऊपर कर देता हूँ। याद रखना भाई साहब, डीसी होती है बैटरी, ऑलवेज डीसी के ऊपर सेट कर दिया। इसकी रीडिंग मैं बढ़ा देता हूँ, रेंज बढ़ा देता हूँ, मिलीमीटर से वोल्ट पे ले जाते हैं। अभी देखो हमें करना क्या है, ब्लैक वाला जो पोर्ट है उसे ब्लैक पे रखना है, और जो रेड वाला पोर्ट है उसे रेड के ऊपर रखना है। आपस में शॉर्ट मत करना, पटाखा बोलेगा इतने जोर की कि बाल खड़े हो जाएंगे। ये देखो मैंने दोनों के ऊपर टच किया है, और अभी इसके ऊपर हम रीडिंग देखते हैं कितनी आ रही है। एंड ये देखिए 13.22 वोल्ट आ रही है, मतलब 12 वोल्ट से ज़्यादा ही आ रही है। मतलब सही है ये बैटरी। अगर आपकी 12 वोल्ट से कम आती है तो इसका मतलब वो बैटरी ख़राब होती है। देखो इसके ऊपर कार्बन जमा हुआ, तो मैंने स्क्रैच करके इसे साफ़ किया। अभी इसकी वोल्टेज दिखा रही, पहले 0 दिखा रही थी। अभी देखो इसका मतलब ये मेरी बैटरी सही है। दूसरा तरीका, मैंने बात सुन लो, करना क्या है, अभी मैंने इसको डिस्कनेक्ट कर रखा है पूरे सर्किट को, वहाँ से प्लस और माइनस को उतारा हुआ है, वहाँ पे दोनों वायर को उतारा हुआ है। चेक करने के लिए क्या करेंगे, अभी 13 वोल्ट बिना उतारे हमने चेक की 13.22 वोल्ट आ रही है। हम क्या करेंगे, दोबारा उन तारों को लगाएंगे और पीछे से जो पावर केबल है उसको 220 वोल्ट सप्लाई दे देंगे। और सप्लाई देने के बाद 220 वोल्ट देने के बाद हम दोबारा यहाँ पे इसी तरीके से ये दोनों तारों को लगाएंगे। और लगाने के बाद अगर आपकी जो बैटरी है वो 13.22 वोल्ट से बढ़ जाएगी, वो लगभग 14 वोल्ट पे चली जाएगी। अगर ऐसा हो रहा है कि चार्जिंग के समय पे बैटरी की जो वोल्टेज है वो बढ़ रही है और विदाउट चार्जिंग पे वो कम है, और अपनी जो मिनिमम वैल्यू 12 वोल्ट से थोड़ी सी ज़्यादा है, तो इसका मतलब आपकी बैटरी बिल्कुल सही चल रही है, ज़बरदस्त वर्किंग कर रही है, कोई ज़रूरत नहीं है बैटरी की, मतलब उसके अंदर चार्जिंग भी हो रही है। और ऐसा करने से आपको ये भी पता चल जाएगा कि ये जो आपका सर्किट है इसके अंदर जो चार्जिंग वाला सर्किट है, चार्जिंग करती है जो बैटरी को, वो सर्किट भी आपका सही है। देखा, इससे आपने एक नई चीज़ सीख ली है। और उसके बाद हम बात करने जा रहे हैं ट्रांसफार्मर की। देखो ट्रांसफार्मर का काम क्या होता है, ट्रांसफार्मर का काम होता है एसी को, यहाँ पे हमारी जो एसी वोल्टेज आ रही है उसको छोटा कर रही है, उसको साइज में उसकी जो कैपेसिटी उसको घटा रही है। अभी जो हमारे पास ट्रांसफार्मर है यहाँ पर, ये जो ट्रांसफार्मर है इसकी जो मैं रेटिंग यहाँ पे आपको बता देता हूँ। इसके लिए आपको ये जो नट है इनको खोलना पड़ेगा, और नट को खोलने के बाद जो अंदर है उसके ऊपर से आपको देखने को मिलेगा A55 मॉडल है ये आपका। और ये जो इसकी जो वोल्टेज रेटिंग है, ये देखो ये 12 नंबर का लिखा हुआ है, मतलब ये 12 वोल्ट का है। तो ये 12 वोल्ट से 24 वोल्ट तक की एसी को निकालता है यहाँ पे। तो ये अभी इसमें देखो होता क्या है, इसके अंदर ये ऊपर 4 तारें दी हुई हैं और नीचे से 2 तारें आ रही हैं।
ये जो दो तारें हैं ये इनपुट की हैं, मतलब कि यहाँ से ये जो एक फेज जा रहा है और एक न्यूट्रल जा रहा है, एक फेज है एक न्यूट्रल है जो ट्रांसफार्मर में जा रहा है, और उसके बदले में ये जो ट्रांसफार्मर है यहाँ से 4 आउटपुट वोल्टेज निकाल के यहाँ पे भेज रहा है। ये देखो, इसमें से ये ट्रांसफार्मर 2 टाइप की वोल्टेज निकाल के 24-12 की निकाल के यहाँ पे आगे भेज रहा है जितनी आपको चाहिए। आपको करना क्या है, आपको ये करना है कि पहले तो चेक करना है कि इसके अंदर क्या वोल्टेज जा रही है या नहीं जा रही है। उसके लिए आपको क्या करना है, ये जो आपकी पावर कोड है ये जो आ रही है ग्रीन वाली, ये इसके अंदर से जा रही है, उसके ऊपर से लगा के मल्टीमीटर पे लगा के 220 वोल्ट चेक कर लेंगे। अगर उसके अंदर जा रही है तो उसका मतलब यहाँ तक आ रही होगी। अगर उसमें ऐसा नहीं हो पा रहा है तो उसके बाद क्या करना है, अगर इसका मतलब आपकी वायरिंग ये वाली वायर जो है इनपुट वाली ख़राब हो चुकी है, इसको बदलना पड़ेगा। अगर वहाँ पे 220 वोल्ट नहीं जा रही है, दूसरा अगर जा रही है तो उसके बाद ये जो 4 तारे हैं इसको छोड़ देना ग्रीन वाली को। ये जो 3 तारे हैं ब्लैक वाले को ऊपर, ब्लैक वाला अपना मल्टीमीटर रख के एक बार ब्लू पे रखना है एक बार येलो पे रखना है। दोनों के ऊपर रखने के बाद आपको एसी अपना जो मल्टीमीटर है वो एसी वोल्टेज पे सेट करना है। एसी के ऊपर चेक करके 2 डिजिट में इसकी वोल्टेज आएगी 12 और 5 और 24 वाली जो वोल्टेज है वो आपको चेक करने को मिल जाएगी। और आपको चेक करने के बाद यहाँ तो आपको ग्रीन पे रख के सभी पे चेक करना है या ब्लैक पे रख के, अलग अलग यूपीएस के अलग अलग कॉन्फ़िगरेशन होती है। अगर आपका 24 वोल्ट 12 वोल्ट आ रहा है इसका मतलब आपका यूपीएस का जो ट्रांसफार्मर है वो बिल्कुल सही है, वो सही आउटपुट दे रहा है आपको। उसके बाद आपको क्या करना है, देखो इसका मतलब सब कुछ सही है। और इस यूपीएस में देखो क्या होता है, यहाँ पे एक बटन होता है एलईडी के पास, यहाँ पे जो मेरा यूपीएस है ये वाला, इसके अंदर ये बटन था, ये बटन फ्री हो गया था। इस बटन को प्रेस करते थे ये बाहर नहीं आता था। देखो यहाँ पे 3 पिन है 1 2 एंड जहाँ मेरा अंगूठा है ना, अंगूठे के सीध में बिल्कुल 1 नंबर 2 नंबर और 3 नंबर। और ये इसका बॉडी का सोल्डरिंग है। यहाँ पे क्या होता है 3 सोल्डरिंग है, यहाँ से एक बटन होता है क्योंकि प्रेस पुश होता है, मैंने इसको सोल्डरिंग करके उतार दिया है। तो ये होता है बटन वहाँ पे लगा होता है, ये इसके 3 पिन होती हैं। अगर इसको हम प्रेस करते हैं, ये देखो अगर इसको प्रेस करते हैं तो सबसे आगे वाली पिन 1 नंबर, फिर 2 नंबर बीच वाली और 3 नंबर पीछे वाली। जब हम इसको प्रेस करते हैं तो ये अंदर ही रह जाता है। अभी देखो ये फ्री हो गया, ये रुक नहीं रहा है, सीधा बाहर आ रहा है। जब ये अंदर आता है तो इसकी जो बीच वाली पिन है और इसकी जो पीछे वाली पिन है वो दोनों पिन आपस में कनेक्टिविटी में आ जाती हैं। उसको छोड़ते हैं तो सभी पिन आपस में ओपन हो जाती हैं। मतलब ये जो बीच वाली पिन है और ये जो पीछे वाली पिन है, इन दोनों को छोड़ दो। अब ये देखो ये बीच वाली पिन है, जो पीछे वाली पिन है, ये आपस में क्या करती हैं, ये दोनों पिन आपस में क्या करती हैं, कनेक्टिंग हो जाती है। जब ये आपस में, जब इस बटन को हम प्रेस करते हैं, और ये बटन अभी ख़राब हो चुका है, इसको रिपेयर भी किया जा सकता है इसको अंदर से खोल के। लेकिन अगर आपको ये मार्केट में जाना है, जो जहाँ से आपके कंपोनेंट मिलते हैं, जिस शॉप से इलेक्ट्रॉनिक्स के, हमारे पास भी अवेलेबल हैं ये कंपोनेंट्स। जो अगर आपको ये आपको बटन या कुछ भी ऐसी चीज़ चाहिए, आप हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको इस पूरे के पूरे यूपीएस के बोर्ड को भी हम रिपेयर करते हैं। इसके ऊपर जितने कंपोनेंट लगे हैं वो सारे कंपोनेंट और आईसी हमारे पास अवेलेबल रहती हैं। हमारे पास ये बैटरी अवेलेबल रहती है, ट्रांसफार्मर अवेलेबल रहता है, और हमारे पास ये बॉडी भी अवेलेबल रहती है। देखो इसमें करना क्या है, आपका चाहे माइक्रोटेक कंपनी का है या किसी भी ल्यूमिनस कंपनी के, किसी भी कंपनी के, हम आपको रिपेयर करके उसका कंपोनेंट बेच सकते हैं। आप सब्सक्राइब कर दीजिए हमारा चैनल, आपको ज़बरदस्त चीज़ें सिखाने वाले हैं। सब्सक्राइब करना मत भूलो। अरे ठोक दो सब्सक्राइब का बटन, क्या जा रहा है यार। देखो आगे की बात सुनते हैं। अब उसकी जगह हम क्या करने वाले हैं, अब यहाँ पे हम एक मैनुअल, क्योंकि ये बटन अभी हम अगर आपकी मार्केट में ये बटन नहीं मिलता, मुझे पता है ये बहुत ही रेयर मिलता है, यहाँ तो हमारे पास मिला। ये कुछ ज़बरदस्त दिल्ली की मार्केट या फिर अम्बाला की मार्केट या किसी आपकी लोकल जो मशहूर दुकान है वहीं से मिलेगा। अगर ये बटन नहीं मिल पा रहा है तो उसकी बजाय हम एक ऐसे बटन को अब यहाँ लगाने जा रहे हैं जो आपके लोकल किसी भी इलेक्ट्रॉनिक की छोटी मोटी दुकान से मिल जाएगा, और उस बटन को लगाने के बाद आपका काम हो जाएगा। अब मैंने बता दिया है कि अगर तब बैटरी कब चेंज करनी है, ये सर्किट कब चेंज करना है, और इसके अंदर कौन कौन सी वोल्टेज आउटपुट निकल रही हैं, वो इसको किस तरीके से जाननी है। अगर आपकी बैटरी के ऊपर जो मैंने बताया इनिशियल स्टेप की, अगर चार्जिंग के समय वोल्टेज बढ़ रही है, इसका मतलब ये सर्किट सही काम कर रहा है। तो इस तरीके से मैंने आपको ये सर्किट बता दिया है। अब आपको करना क्या है कि आपको अब सब्सक्राइब का बटन दबाना है, और अभी मैं इसको फटाफट से एक नया बटन दिखाने वाला हूँ, इसके ऊपर सोल्डरिंग करके दिखाऊंगा और क्या क्या करना है वो बताऊंगा अभी आपको।